नमस्कार दोस्तों, एक एरोदा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा नुस्खा बता रहे हैं जिसका प्रयोग करके आप पुरानी से पुरानी खांसी में फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि बहुत से लोगों के पुरानी खांसी हो जाती है, एक ठसका सा आता है, गले में कुछ अटका हुआ सा रहता है। तो दोस्तों, उन लोगों के लिए आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही देसी नुस्खा बता रहा हूँ, जिसका प्रयोग करके वो कितनी भी पुरानी खांसी हो उसमें फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, नुस्खा भी ऐसा कि बहुत ही आम नुस्खा जो हमारे घर पे मिल जाता है आराम तौर पे, तो ऐसा नुस्खा मैं आज आपको बताऊंगा जिसका प्रयोग करके आप फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, ये नुस्खा मेरे गुरुजी ने मुझे बताया था, मैंने 3-4 लोगों पे प्रयोग किया तो उनको बहुत अच्छा आराम मिला। तो दोस्तों, मैंने सोचा क्यों ना हमारे दोस्तों के साथ भी शेयर किया जाए, हमारे दर्शकों को बताया जाए ताकि वो भी इस नुस्खे का फ़ायदा उठा पाएँ। तो चलिए दोस्तों, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए आपको वो नुस्खा बताता हूँ। दोस्तों, नुस्खा बहुत ही आसान है। राजस्थान में ख़ासतौर से एक फल होता है जिसको हम मतीरा बोलते हैं। वो नॉर्मली दिखने में तरबूज जैसा ही होता है, और जब मतीरा नहीं मिले तो तरबूज जब मिलता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये मेरे हाथ में वाटरमेलन है जिसको हम तरबूज बोलते हैं। इसी तरह का कुछ राजस्थान में मतीरा नाम का एक फल होता है, उस फल का प्रयोग किया मैंने, और साथ में आप इस तरबूज का भी उपयोग कर सकते हो। तो दोस्तों, प्रयोग कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। नुस्खा ये है कि दोस्तों, इसकी गिरी होती है, जो इसके अंदर गिरी होती है वो बहुत ही ठंडी और बहुत ही तासीर में बहुत ठंडी होती है और बहुत शीतलता देने वाली होती है। तो दोस्तों, जब हम इस तरबूज की गिरी को गर्म करके खाते हैं तो उसकी तासीर चेंज हो जाती है और वही हमारी खांसी में फ़ायदा पहुँचाएगी। तो दोस्तों, चलिए मैं आपको बना के दिखाता हूँ किस तरह से आपको इस तरबूज को लेना है, किस तरह से इसकी गिरी निकालनी है, किस तरह से आपको उपयोग करना है। दोस्तों, सिंपल आपको मैं बता देता हूँ। इस तरबूज को लेना है, इसकी गिरी को अलग करना, उससे बीज अलग कर लेने, फिर उस गिरी को हमें मैश करना या जूस में बनाना उसका। उस जूस को अग्नि के सहयोग से हमें उबालना है। जब वो आधा शेष रह जाए तो उसको छान के पीना है। इतना सा हमें कुछ करना होता है। और दोस्तों, 1 या 2 बार लेने से मात्र से ही खांसी पूरी तरह ठीक हो जाती है। तो चलिए आज आपको करके बताता हूँ इस तरबूज से। तो दोस्तों, आपसे निवेदन है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है कि हमारे जो वाटरमेलन लिया था, तरबूज लिया था, उसको 2 हिस्सों में करें और इसके अंदर की गिरी निकाल लें। दोस्तों, गिरी निकालने के लिए सिंपल सी ट्रिक आप अपना सकते हैं। आप इसकी गिरी काट के अलग कर लें और फिर इसके टुकड़े कर करके और इसके बीज अलग कर लें। दोस्तों, नॉर्मली सी ये प्रोसेस आपको करनी होगी। जो मुख्य रूप से जो लाल भाग होता है, जो इसकी गिरी है, वही आपको इसमें प्रयोग करनी होती है। दोस्तों, इसमें सिंपल सी ट्रिक ये होती है कि जब ये गिरी जो कि शीतल तासीर की होती है, वो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। जब हम इसके अग्नि के सहयोग से इसको गर्म करते हैं तब इसकी तासीर चेंज हो जाती है। उसके बाद दोस्तों, जब हम इसको सेवन करते हैं जब इसका, तो ये जो कफ एक्सटोरेंट, जो कफ निकालने की जितनी भी शीशियाँ आती हैं, हम पीते हैं खांसी में, उनमें जो काम नहीं बन पाता वो ये औषधि करके दिखाती है। दोस्तों, इसका असर इतना ताकतवर है या इतना जल्दी होता है, जब आप पीते हो तो पीते ही आपको वमन यानी उल्टी होने की शिकायत भी हो जाती है, और उसके साथ जितना भी कफ चिपका हुआ आपके शरीर में, श्वास नली में या आहार नली में होता है, वो सब बाहर आ जाता है। दोस्तों, मैंने इसका खुद सेवन किया और जब इसको मैंने बनाया तो मैंने इसको खूब प्रयोग करके देखा। जैसे ही घूंट गले के नीचे उतरती है, वो वहाँ पे चिपके हुए पदार्थ को साथ में वापस लेके आके और बाहर गिरा देती है। यानी जितनी भी कप सिर्फ आपने देखी होंगी, जितनी कप एक्सपेरेंट आपने देखे होंगे, उनसे ऐसा काम नहीं हो पाता। तो दोस्तों, कैसी भी खांसी हो, कितनी भी आपने दवाई ले ली हो, अगर ठीक नहीं हुई हो तो दोस्तों एक बार इसको ज़रूर आजमा के देखिए। मैं यकीन दिलाता हूँ 1 से 2 खुराक में आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। और जिन लोगों को मैंने ठीक किया, उन लोगों को भी 2-2 साल से खांसियाँ थी। खांसी में उन्होंने सब दवाइयाँ लेके थक चुके थे, फिर भी उनको इस दवाई से बहुत फ़ायदा मिला। तब मैंने सोचा क्यों ना हमारे दोस्तों को इस वीडियो के द्वारा बता के समझाया जाए ताकि वो भी इसका प्रयोग कर सके। तो दोस्तों, इसको सिंपल इसी तरह बीज गिरी से अलग करने, उसके बाद इस गिरी को लेके मिक्सर जूसर में आप इसको ग्राइंड कर लें और फिर इसको उबाल लें। जिस तरह से आप काढ़ा बनाते हैं उस तरह से उबाल लें। काढ़े जितना आपको उबालने की ज़रूरत नहीं है, इसको हल्का गर्म कर लेंगे, यानी
इसका आधा भी अगर उड़ जाएगा तब भी ये एकदम सही है। उतना गर्म करने के बाद दोस्तों जब इसमें उफान आ जाए और आपको लगे कि हाँ लगभग आधा शेष रहा है, तब इसको उतार के छान के और 20 से 30 ml जितना रोगी पी सके उस व्यक्ति को पिलाइए। उसको हाथों हाथ वोमिटिंग हो सकती है, वोमिटिंग होगी तो उसके साथ जितना भी उसके शरीर में चिपका हुआ कफ है वो बाहर निकल जाएगा। और वोमिटिंग होते ही कफ बाहर निकलती है, आपको पता है कि खांसी में रिलीफ मिल जाती है। खांसी का मुख्य कारण कफ का जमना ही होता है। खांसी बार बार कफ को निकालने के लिए आती है, वो कफ चिपका रहता है, निकल नहीं पाता, और इस औषधि का सेवन करने से वो चिपका हुआ कफ बाहर निकल आता है और बहुत फ़ायदा होता है। तो दोस्तों मुझे पक्का यकीन है कि आप इस औषधि का फ़ायदा उठाएंगे। और दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। आप अपने रिश्तेदारों दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज के लिए इतना ही। आज का वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। AK आयुर्वेदा आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता है। धन्यवाद।